हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू इन्फो। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने आईफोन की प्रॉब्लम्स को किस तरह ठीक कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन एप्पल लोगो पर स्टक हो गया है या सिर्फ ब्लैक स्क्रीन शो कर रहा है या बार बार रीस्टार्ट हो जाता है या आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसको ठीक कर सकते हैं, और वो भी डाटा लॉस किए बगैर। तो इसके लिए आपको डॉक्टर फ़ोन सिस्टम रिपेयर को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करना है। इसका डाउनलोड लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डाउनलोड करने के बाद इसको अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लें और इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करें तो आपके पास इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर इसके और भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस हैं, मगर आईफोन की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए आपको सिस्टम रिपेयर पर क्लिक करना है। इसको ओपन करें। यहाँ पर इसके दो ऑप्शंस हैं, स्टैंडर्ड मोड और एडवांस्ड मोड। स्टैंडर्ड मोड में आपका सारा डाटा सेव रहेगा और एडवांस्ड मोड में आपका डाटा डिलीट हो जाएगा। तो मोस्टली प्रॉब्लम स्टैंडर्ड मोड से ठीक हो जाती हैं, तो हम इसी को चूज़ करेंगे क्योंकि इससे हमारा डाटा लॉस नहीं होगा। तो अपने आईफोन को डाटा केबल की मदद से कनेक्ट करें। ये ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन का मॉडल डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ से स्टार्ट पर क्लिक करें तो iOS फर्मवेयर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये ऑलमोस्ट 2.8 GB की फाइल है। यहाँ पर डाउनलोड होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, ये डिपेंड करता है कि आपके इंटरनेट की स्पीड पर। तो यहाँ पर थोड़ा सा इंतज़ार करें। डाउनलोड होने के बाद ये उसको वेरीफाई करेगा। तो ये डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ से फिक्स नाउ पर क्लिक करें तो रिपेयरिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। अपने फ़ोन को डाटा केबल की मदद से कनेक्ट किए रखें जब तक प्रोसेस कंप्लीट ना हो जाए। तो अब ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अगर स्टैंडर्ड मोड से आपका इशू सॉल्व ना हो तो आप एडवांस्ड मोड को भी अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करें, और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।